वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कशिप लर्निंग पॉइंट में। आज मैं शॉर्ट ट्रिक स्क्वायर निकालने का बता रही हूँ। जैसे 1 से 100 तक निकालना हो तो एकदम शॉर्ट में, जैसे कि 3 3 या 9 इसका स्क्वायर। 2 दूनी 4, 4 को जब भी रखना है तो 2 डिजिट में, लास्ट वाला को अगर इंटू स्क्वायर करना है तो 2 डिजिट में रखना है। फिर आपस में इसको ये दोनों को मल्टीपल करना है। 3 दूनी 6 और स्क्वायर में जो है 6 दूनी 12। अब इसको ऐड कर देना 2 9 1 10। ये रहा आपका 1024 आंसर एकदम फटाक से। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर। धन्यवाद।